मैं आदरणीय सम्राट चौधरी जी को धन्यवाद देता हूँ। मैं रोशन कुमार नवादा जिला के निवासी हूँ। पहले गोविंदपुर के छात्र छात्राओं को +2 के बाद उस शिक्षा के प्राप्ति के लिए नवादा या ईश्वर जाना पड़ता था। भौगोलिक दूरी अधिक होने के कारण गरीब एवं वंचित तत्व के छात्र छात्राओं को बड़ी कठिनाई होती थी। सरकारी कॉलेज के अतिरिक्त अटेंडेंस कॉलेज प्रवेश लेने के उपरिक्त आर्थिक दोहन का सामना करना पड़ता था। परिणाम स्वरूप इनमें पढ़ाई बीच में छूट जाती थी। उससे ड्रॉप आउट की समस्या संपन्न होती थी एवं GER ग्रॉस इंट्रोलमेंट रेडियो गिरता था। अब 7 निश्चय 3 के अतिरिक्त प्रदेश के सभी डिग्री कॉलेज विभिन्न प्रखंड सभी 211 प्रखंडों में नवसृजित महाविद्यालय स्थापित हो जाने से उपयुक्त वर्णित समस्या का समाधान करने का संकल्प एवं निष्ठा इच्छा शक्ति बिहार सरकार ने दिखाई। हम सब का कर्तव्य है कि समाज का उस संकल्प निश्चय को सफल बनाए। सभी पढ़ेगा तभी तो आगे बढ़ेगा बिहार। धन्यवाद बिहार सरकार।